क्या दिक्कत हुई थी आपको? ये मेरे राइट शोल्डर में करीब 1.5 साल से दर्द था काफ़ी। हम्म, जब मैं डॉक्टर को दिखाया तो उन्होंने मुझे MRI के लिए बोला। तो जब MRI कराई तो इसमें रोटेटर कफ टेयर्स टूटा हुआ था और ये ऑपरेशन हुआ है तो ये काफ़ी काम सही हो रहा है। ऑपरेशन आपका कैसे हुआ था? ओपन हुई थी या क्या दूरबीन द्वारा? दूरबीन द्वारा हुआ था। ठीक है, अभी अभी हम लोग प्रॉपर काम कर रहा है। ठीक है।